तो दोस्तों आ चुके एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में एक कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं, जो कि मैंने ऑर्डर किया था अपने लैपटॉप में चलाने के लिए। तो देख सकते हो मेरा पार्सल आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका कुछ डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ से देख सकते हैं कुछ इस तरह का डब्बा आया हुआ है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ये मेरी छोटी सी बहन है, वो ओपन कर रही है। चलिए इसको ओपन करते हैं। अगर दोस्तों आप लोगों को भी अगर ख़रीदना है ये कीबोर्ड, तो मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से ख़रीद लीजिएगा इसको। बहुत ही हार्ड इसका पैकिंग किया गया है, देख सकते हैं। चलिए कटिंग हो चुका है, अब इसको निकालते हैं बाहर। ये निकल जा, देख सकते हैं पूरा इसको फिक्स ही कर दिया है, लग ही नहीं रहा है। कितना भी खींचने पर नहीं निकल रहा है, देखिए कितना भी गिराने पर नहीं गिर रहा है। ये इसमें से एक पर्ची निकला, जो कि इस पर मेरा पूरा कितना का बिल हुआ है वो सब लिखा हुआ है। उसके अंदर से ये निकलने वाला निकल, इसको निकालते हैं। बहुत ही टाइट इसको पैक कर दिया है, ये नहीं निकल पा रहा है। चलिए निकालते हैं इसको। देख सकते हैं कितना पैकिंग किया है, अंदर तक निकल गया। तो निकलने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। इसमें क्या क्या मिला है, ये मेरे को ये पर्ची मिला, जिसमें मेरा पूरा वो जो क्या बोलते हैं एड्रेस और वो इसका कीमत सब लिखा हुआ है। देख सकते हैं कितना 389 रुपया यहाँ पे अमाउंट लिखा हुआ है। चलिए इसको साइड में रखते हैं, इसके बॉक्स को दिखाते हैं। ये बॉक्स कुछ इस तरह का दिख रहा है। ये कीबोर्ड यूएसबी कीबोर्ड है, जिसका 2 साल का वारंटी भी दिया हुआ है। और इसमें क्या क्या फीचर्स है यहाँ पे देख सकते हैं। जेब्रॉनिक का है, जेब्रॉनिक का ये कीबोर्ड है। इसको मैंने ऑर्डर किया था, कितना 390 रुपया लगा था इसका। यहाँ पे देख सकते हैं इसका सारा डिटेल दिया हुआ है। क्या है 105 की है इसमें। और यहाँ पे जेब्रॉनिक का लोगो दिया हुआ है, उसका नाम भी दिया है यहाँ पे। उसका देखिए 399 रुपये इसका दाम लिखा हुआ है। यहाँ पे जेब्रॉनिक का वेबसाइट भी दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका साइड में, ये देख सकते हैं कुछ इस तरह का कीबोर्ड है। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसा कीबोर्ड आपको लोगों को लगा। देख सकते हैं कुछ इस तरह का यार, देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये कीबोर्ड है। चलिए इसके पीछे के दिखाता हूँ। यहाँ पे इसका ये केबल है, जो कि लैपटॉप में कनेक्ट करेंगे या मॉनिटर में आप कहीं भी लगा सकते हैं। इसको अपने मोबाइल में भी लगा कर यूज कर सकते हैं। इसका वो कीनना पड़ेगा। वो देखिए मेरे बहन को चटनी बना दी इसके डिब्बे को। यहाँ पे देख सकते हैं ये 5 वोल्ट का है यूएसबी कीबोर्ड। ये इसका स्टैंड दिया हुआ है इसको रखने के लिए दोनों तरफ। वो देखिए मेरे बहन चटनी बना दी पूरा इसके कवर को। देखिए कुछ इस तरह का इसका स्टैंड दिया हुआ है। यहाँ पे इसको निकाल कर ऐसे आप आराम से चला सकते हैं इसको, इसलिए वो 2 स्टैंड दिया है। तो दोस्तों आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से